थॉमस फिने की बुक में, थॉमस फिने पेज नंबर है 952, ये है आपके पास पेज नंबर 952, ठीक है, थॉमस फिने वाली बुक में। और ये आपके पास 12.6, टॉपिक नंबर 12.6, और ये है पार्शियल डेरिवेटिव्स। विद कंस्ट्रेंड वेरिएबल्स, ये टॉपिक है। इज इट क्लियर? पार्शियल डेरिवेटिव्स विद कंस्ट्रेंड वेरिएबल्स। कंस्ट्रेंड का क्या मीनिंग होता है बेटा? What is the meaning of constraint? बोलिए। थोड़ी तो प्यार वाली थी। Means आपको एक साथ में कंडीशन दी हुई है, रेस्ट्रिक्शन जिसे आप बोलते हो। कंस्ट्रेंट का मतलब है एक कोई रेस्ट्रिक्शन है, एक कोई साथ में आपको कंडीशन दी हुई है। अब जैसे यहाँ पर इसमें आपके पास किस टाइप के एग्जांपल्स आएंगे देखिए। एग्जांपल नंबर वन मैं आपको करवा रही हूँ। फाइंड कर्ल W by कर्ल X if W is equal to X square plus Y square plus Z square। आपने कर्ल W by कर्ल X निकालना है, लेकिन आपको इसके साथ एक कंस्ट्रेंट दिया हुआ है, मींस आपको एक कंडीशन भी दी हुई है, Z is equal to X square plus Y square। तो ये जो है आपकी कंडीशन, दिस इज कॉल्ड कंस्ट्रेंट। तो पार्शियल डेरिवेटिव आपको W का फाइंड आउट करना है, पार्शियल डेरिवेटिव विद कंस्ट्रेंट वेरिएबल, और Z क्या है आपके पास? कंस्ट्रेंट वेरिएबल है यहाँ पर। तो इस ये क्वेश्चंस कैसे होते हैं? देखिए, एक तो मेथड आपके पास है कि आप डायरेक्टली क्या कीजिएगा, ये जो Z की वैल्यू है वो यहाँ पर पुट कर दीजिए, ठीक है। तो W उस केस में आपके पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर होल स्क्वायर। This is equal to x square plus y square plus x ki 4 plus y ki 4 plus 2x square y square. Clear to all? Now you can find curl w by curl x. Curl w by curl x is 2x plus 4x cube plus 2 into 2x y square. Means this is equal to 2x plus 4x cube plus 4xy square. This is the answer. Is it clear? बोलिए clear है सभी के लिए? Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. आपके पास question है again. Example number 2 आपको. Next is example number 2. Find curl W by curl X if at the point X, Y, Z is equal to 2, minus 1, 1. If W is equal to X square plus Y square plus Z square and constraint is Z cube minus XY plus YZ plus Y cube is equal to 1. And it is also given x and y are independent variables. This is the complete statement. Find curl w by curl x at the point this, if w is equal to this and constraint is z cube minus this is equal to 1. तो देखिए दूसरा method क्या है, अगर आपके direct value substitute नहीं आप कर पा रहे w में, तो आपके पास क्या method है, आप यहाँ पर curl w by curl x निकाल दीजिए। कर्ल W by कर्ल X is equal to X square का derivative 2X, Y square is treating it as a constant, so its derivative with respect to X is 0. What is the derivative of Z square with respect to X? 2Z Z by कर्ल X. It is clear to all? देखिए बेटा clear है सभी के लिए? Yes ma'am. अब देखिए इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 नाउ
taking derivative with respect to x of this constrained equation, then we get 3z square curl z by curl x minus x into y का जब आप with respect to x कर रहे हो तो कितना आएगा y, y into z का with respect to x जब आप कर रहे हो तो कितना आएगा y curl z by curl x और y cube is regarding as a constant is equal to 0. Is it clear? हमने दोनों का यहाँ पर with respect to x derivative किया तो first equation आ गई. जब इस constrained equation का with respect to x derivative करेंगे तो आपके पास ये वाली equation आएगी. y को constant ले रहे हैं और z को variable. यहाँ पर आपका z, z क्या है? z is again a function of x and y. देखिए, जब आप with respect to x करोगे तो आप y को तो treat करोगे as a constant. लेकिन ये जो constrained equation है, ये आपको कैसे दिखाई दे रही है? यहाँ से आपको z, z आपको implicit function दिया हुआ है. लेकिन है z किसके ऊपर dependent यहाँ पर? x और y के ऊपर dependent है. जो z है आपका वो x और y में function है. क्योंकि यहाँ उसमें आपको direct दिखाई दे रहा था. क्योंकि वहाँ पर आपको constrained variable बड़ा simple सा दिया हुआ था. लेकिन यहाँ पर आपका implicitly define करके आपको z दिया हुआ है. Means आप z की value exactly नहीं निकाल पा रहे हो और x और y के अंदर. But z is dependent upon x and y. And it is also mentioned that x and y are independent variables. It means these are two independent variables only, not z. अगर z भी independent होता तब तो आपको लिखा जाता ना यहाँ पर x, y and z are independent variables. But in the statement, it is clearly mentioned that only x and y are independent variables. Means when we are taking derivative with respect to x, treat y as a constant. And when we are taking derivative with respect to y, treat x as a constant. Is it clear? Clear hai beta? Yes. Ma'am, equations. Manji, boliye. Ma'am, question equation 2 ka bata do. Equation 2 में यहाँ इसको आपने constraint जो equation given है उसको with respect to x differentiate किया है. जब आप z क्यूब का करोगे तो आपके पास ये डेरिवेटिव आ गया. जब आप x y का विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हो तो माइनस y आ गया. जब आप y z का विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हो तो y तो कांस्टेंट है, z का आ गया और y क्यूब का फिर जीरो आ गया, 1 का भी जीरो आ गया. अब यहाँ से आपने सेकंड इक्वेशन जो आपके पास आई है कर्ल z by कर्ल x की वैल्यू निकाल ली है. तो यहाँ से जब आप कर्ल z by कर्ल x की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास आएगी y अपॉन y प्लस 3z स्क्वायर. ये वैल्यू आपके पास कर्ल z अपॉन कर्ल x की सेकंड इक्वेशन से आ गई है. अब आपने क्या करना है, ये वाली वैल्यू को आपने फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देना है. जैसे ही आप इसको फर्स्ट इक्वेशन में पुट करोगे तो आपके पास कर्ल w by कर्ल x की वैल्यू आ जाएगी 2x plus 2z into y upon y plus 3z square. क्लियर है? अब आपने कर्ल w by कर्ल x किस पॉइंट के ऊपर निकालना था, 2, -1, 1 पर. तो ये कितनी वैल्यू आ जाएगी, x की जगह पर आप 2 पुट कर दीजिए, 4 2 y is -1 -1 + 3, दिस इज इक्वल टू 4 + 2 - 1/2, दिस इज इक्वल टू 3. 3 इज द आंसर. 3 इज द आंसर. इज इट क्लियर? यस मैम. कंसंट्रेशन अपन ना क्लियर है बेटा सभी को? यस मैम. ये दो एग्जांपल देखिए. इसके बाद देखिए ये सोल्ड एग्जांपल अभी मैं आपको करवा रही हूँ जो थॉमस हेने की बुक में सोल्ड है. ऐसे ही आपके पास एग्जांपल नंबर 3 है. देखिए एग्जांपल नंबर 3 में एग्जांपल नंबर जो आपके पास 3 है उसमें आपको ये निकालना है. यहाँ पर दिया हुआ है y कोमा z, ठीक है. w गिवन है x स्क्वायर प्लस y माइनस z प्लस sin t एंड x प्लस y इज इक्वल टू t.
ये क्वेश्चन है। अब देखिए इस क्वेश्चन में आपको क्या पता चल रहा है, पहले आप देखिए कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन कौन से हैं इस क्वेश्चन में। इस यहाँ पर x y and z t तो डिपेंडेंट है ना, t इज द डिपेंडेंट वेरिएबल, बट x y z एंड x y एंड z आर इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो बेशक आप यहाँ पर मेंशन भी कर सकते हैं क्लियर x y एंड z आर इंडिपेंडेंट। ओके अब हमें क्या निकालना है, कर्ल w / कर्ल x। What is the curl value of curl w by curl x? X square is 2x. Derivative of x square with respect to x. 2x. Derivative of y is 0. Z 0. What is the derivative of sine t? या तो आप direct ये वाली values के अंदर put कर दीजिए। एक method तो ये है कि यहाँ पर t को remove करके हम क्या लिख देते हैं, direct x plus y लिख देते हैं। तो यहाँ पर derivative कितना आएगा sine of x plus y का? Derivative is cos x plus y into जीरो, क्योंकि नहीं सॉरी जीरो नहीं आएगा, वन प्लस जीरो। इज इट क्लियर? यस मैम। दिस इज इक्वल टू 2x प्लस cos ऑफ x प्लस y। तो ये आपके पास आंसर आ गया। देखिए क्लियर है सभी को? मैम हमें मैक्सिमम कितने वेरिएबल्स आ सकते हैं? देखिए बेटे वैसे तो आपके सिलेबस में दोनों वेरिएबल्स थे, टू भी था और थ्री भी था, पर बोर्ड ऑफ स्टडी की मीटिंग में हमने थ्री वेरिएबल को रिमूव करवा दिया था। यस मैम। देखिए नेक्स्ट टॉपिक है आपका ग्रेडियंट वेक्टर्स। ग्रेडियंट वेक्टर्स कॉमा डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स एंड टेंजेंट प्लेन्स। So what is the directional derivative? पहले मैं आपको बताती हूँ gradient, gradient का meaning क्या है यहाँ पर। Gradient, what is the meaning of gradient here? Gradient vector O function f of xy is grad f, denoted by grad f. This is the symbol of grad operator, gradient operator. It is the gradient operator and operated on the function f. Grad f is equal to curl f by curl x I. It is a vector. It is always a vector. Gradient of a vector. Grad f is always a vector. So its value is curl f by curl x I plus curl f by curl y z. This is the definition of gradient. Gradient of a function f of x y is grad f, which is equal to curl f by curl x I plus curl f by curl y j. Is it clear? अब देखिए example, जैसे आपके पास मैं आपको example के थ्रू समझा रही हूँ। Find the gradient of f of x y. फंक्शन आपको गिवन है x e raised to power y plus cos xy at the point 2, 0। क्वेश्चन क्या है आपके पास, फाइंड द ग्रेडियंट, या डेरिवेटिव भी बोल सकते हैं, ग्रेडियंट भी बोल सकते हैं। फाइंड द ग्रेडियंट ऑफ दिस फंक्शन एट दिस पॉइंट इन द डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर। इन द डायरेक्शन ऑफ वेक्टर आपको गिवन है 3i - 4j। ये आपको एक वेक्टर गिवन है। स्टेटमेंट समझ आ रही है? स्टेटमेंट में आपको एक फंक्शन गिवन है, एक पॉइंट गिवन है और एक आपको वेक्टर गिवन है, जिस वेक्टर की डायरेक्शन में आपको इसका डेरिवेटिव फंक्शन का फाइंड आउट करना है। तो
तो सबसे पहले देखिए फॉर्मूला क्या होता है, हमें इस फंक्शन का डेरिवेटिव इस वेक्टर की डायरेक्शन में फाइंड आउट करना है। तो पहले सबसे पहले हम यूनिट वेक्टर निकाल लेते हैं इसके कॉरेस्पॉन्डिंग। आपने प्लस वन टू में किया हुआ है ना, यूनिट वेक्टर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, मीन्स इसकी डायरेक्शन निकालनी है ना हमने, हमने डायरेक्शन निकालनी है इस वेक्टर की, और इस वेक्टर की डायरेक्शन निकालने का क्या फॉर्मूला है, ए वेक्टर ओवर मोड ऑफ ए वेक्टर। लेट अस से इट इज इक्वल टू यू, यू इज द डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर, देन यू कैन बी कैलकुलेटेड एज ए वेक्टर ओवर ए वेक्टर का मोड, मीन्स इट इज इक्वल टू 3i माइनस 4j ओवर मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर मीन्स 9 प्लस 16 स्क्वायर रूट, विच इज इक्वल टू 3/5i माइनस 4/5j। क्लियर टू ऑल? यस मैम। ओके, नाउ वी हैव टू कैलकुलेट ग्रेडियंट ऑफ f, ग्रेडियंट ऑफ f at 2,0, which is equal to I curl F by curl X plus J curl F by curl Y, curl F by curl X. What is the value of curl F by curl X? This is equal to curl F by curl X at the point 2,0, I curl F by curl Y at the point 2,0, J. Now what is the value of curl F by curl X at the point 2,0? निकालिए, व्हाट इज द डेरिवेटिव ऑफ कर्ल एफ बाय कर्ल एक्स। कर्ल एफ बाय कर्ल एक्स मैं यहां निकालती हूं, कर्ल एफ बाय कर्ल एक्स, देखिए क्या आएगी इसकी वैल्यू, एक्स ई रेज टू पावर वाई, यानी कि ई रेज टू पावर वाई, और यहां पर आ जाएगा कोस का डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस साइन एक्स वाई, और इनटू विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं इनटू वाई। पॉइंट क्या है 2,0, वाई 0 है और एक्स कितना है 2, तो ये वैल्यू कितनी आएगी 1, तो इसकी वैल्यू 1 आ गई, यानी कि सिर्फ आई आ गया। अब एफ वाई निकाल लीजिए, एफ वाई ऐसे ही जब आप कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू 2 आएगी, यानी कि ये आपके पास आ जाएगा 2j। तो आई प्लस 2j इज द वैल्यू ऑफ ग्रेडियंट ऑफ एफ एट द पॉइंट 2,0। अब आपने क्या करना है, अब आपने डेरिवेटिव निकालना है, डेरिवेटिव ऑफ एफ इन द डायरेक्शन ऑफ एट 2,0, किसके डायरेक्शन में आपने निकालना है, ए वेक्टर की डायरेक्शन में, इन द डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर, जो आपने पूरा कैलकुलेट करना है वो हमने लिख दिया। अब फॉर्मूला क्या होगा, जो आपके पास ये ग्रेडियंट आया है और जो आपके पास ये डायरेक्शन आई है, दोनों का आपने क्या कर देना है, डॉट प्रोडक्ट कर देना है, यानी कि आई प्लस 2j ग्रेड एफ डॉट यूनिट वेक्टर जो आपने u निकाला है, यानी कि 3/5i माइनस 4/5j, और जब डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर्स का करते हो तो आपका वेक्टर नहीं आता, फिर आपका स्केलर बन जाती है क्वांटिटी, मीन्स 1 इंटू 3/5 2 into minus 4/5, which is equal to minus 8/5, which is equal to minus 1. This is the answer. Will it clear hai sabhi ko? Yes, ma'am. Gradient nikalne ka formula ye hai. Curl f by curl x i plus curl f by curl y z. Ab aapko ye question diya hua tha. यहाँ पर एक फंक्शन है, पॉइंट है, और इस वेक्टर की डायरेक्शन में आपको इसका डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले अगर ये यूनिट वेक्टर नहीं दिया हुआ तो सबसे पहले आपको इसको यूनिट वेक्टर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसको कन्वर्ट करने का क्या फॉर्मूला है, वेक्टर अपॉन मॉडुलस ऑफ दैट वेक्टर, ठीक है। तो ये हमारे पास यूनिट वेक्टर बन गया, इसको हमने यू नाम दे दिया, लेट यू वेक्टर विद डायरेक्शन बोल सकते हैं या यूनिट वेक्टर बोल सकते हैं। तो जो यू वेक्टर है और जो ग्रेड एफ की वैल्यू आएगी इस पॉइंट पर, दोनों का डॉट प्रोडक्ट जब आप करोगे तो आपके पास ये जो इवेल्युएट करना है कि फाइंड द डेरिवेटिव ऑफ एफ इन द डायरेक्शन ऑफ, वो कैलकुलेट हो जाएगा। क्लियर है सभी को? यस मैम।
की बात है आपके पास, उसके बाद थोड़े थोड़े से कंसेप्ट अलग होते रहेंगे बस। अगर आपने टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन निकालनी है टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होगा आपके पास? टेंजेंट लाइन है या टेंजेंट प्लेन है, जो भी बोला होगा आपको, तो इक्वेशन फॉर्मूला है इसका। ये जो टेंजेंट प्लेन्स है ना, तो टेंजेंट प्लेन्स के टॉपिक में आपको इक्वेशंस फाइंड आउट करनी होगी। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन या फिर टेंजेंट लाइन इज एट द पॉइंट्स कोस एक्स नॉट वाई, एफ एक्स x not y not into x minus x not plus fy x not comma y not into y minus y not is equal to 0. This is a formula for finding the equation of tangent plane. Curl f by curl x at the point x not y not into x minus x not plus curl f by curl y at the point x not y not into y minus y not equal to 0. अगर सपोज आपके पास फंक्शन तीन वेरिएबल्स में दिया हुआ है, तो साथ में एक टर्म और एक्स्ट्रा आ जाएगी, प्लस एफ जेड एट एक्स नोट वाई नोट इंटू जेड माइनस जेड। जैसे कि आपके पास इस ये इक्वेशन दी हुई है एलिप्स की, दिस इज द इक्वेशन ऑफ एलिप्स, ठीक है। अब आपने इस एलिप्स के टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन निकालनी है, फाइंड द इक्वेशन फॉर द टेंजेंट टू द एलिप्स एट द पॉइंट माइनस टू कॉमा वन, ठीक है। एलिप्स की इक्वेशन आपको गिवन है, आपको इस एलिप्स के टेंजेंट लाइन की इक्वेशन निकालनी है एट दिस पॉइंट माइनस टू कॉमा वन। तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, ये फॉर्मूला अप्लाई करना है आपने, तो सबसे पहले कर्ल एफ वाई कर्ल एक्स फाइंड आउट करो, ठीक है। तो लेट एफ ऑफ एक्स वाई, व्हाट इज एफ ऑफ एक्स वाई हियर, एक्स स्क्वायर बाय 4 प्लस वाई स्क्वायर माइनस 2 इज इक्वल टू 0, दिस इज एफ ऑफ एक्स वाई। कर्ल एफ वाई कर्ल एक्स इज 2x बाय 4 एंड कर्ल एफ वाई कर्ल एक्स एट द पॉइंट माइनस टू कोमा वन इज इक्वल टू माइनस फोर बाई फोर विच इज इक्वल टू माइनस वन। कर्ल एफ वाई कर्ल वाई इज 2y एंड कर्ल एफ वाई कर्ल वाई एट द पॉइंट माइनस टू कोमा वन इज इक्वल टू 2। नाउ पुटिंग दीज वैल्यूज इन दिस इक्वेशन, अब ये वैल्यूज ऊपर वाली इक्वेशंस में डाल दीजिए, आपके पास क्या आ जाएगी, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन आएगी। दैट मीन्स आपके पास आएगा एफ एक्स, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एफ एक्स, माइनस वन, माइनस वन इंटू एक्स माइनस एक्स नॉट, व्हाट इज एक्स नॉट, एक्स नॉट इज माइनस टू, एक्स प्लस टू, एफ वाई इज टू एंड वाई माइनस वाई नॉट मीन्स वाई माइनस वन इक्वल टू 0। ये देखिए, ये जो दो वैल्यूज आपके पास आई थी एफ एक्स की और एफ वाई की, वो आपने टेंजेंट लाइन की जो इक्वेशन मैंने जनरल फॉर्मूला ऊपर लिखा था उसके अंदर आपने वैल्यूज डाल दी हैं। एफ एक्स की वैल्यू आपके पास माइनस वन आई थी, जो पॉइंट था आपके पास एक्स माइनस एक्स नॉट, एक्स नॉट वाई नॉट क्या है, पॉइंट है। एक्स नॉट की वैल्यू कितनी की बनती आपको, माइनस टू की बनती, तो एक्स प्लस टू हो गया। एफ वाई की वैल्यू आपने कैलकुलेट करके टू आई थी, और यहाँ पर वाई माइनस वाई नॉट मीन्स वाई माइनस वन इक्वल टू 0। तो इसको सॉल्व कर लेना तो आपके पास आंसर आ जाएगा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन, ये आपके पास आएगा x माइनस टू वाई इज इक्वल टू माइनस फोर। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो x माइनस टू वाई इज इक्वल टू माइनस फोर, ये आपके पास इक्वेशन आ जाएगी टेंजेंट लाइन, क्लियर है। तो ये फॉर्मूला आपने लर्न करना है टेंजेंट लाइन की इक्वेशन के लिए।
ठीक है? यस मैम।